तालिबान शासित अफगानिस्तान अक्सर चर्चाओं का विषय बना रहता है। बीते दिनों तालिबान ने अफगानिस्तान की महिलाओं के लिए विश्वविद्यालय स्तर की शिक्षा पर भी प्रतिबंध लगा दिया, लेकिन अब तालिबान अपनी सुपर कार के लिए चर्चा में बना हुआ है। जी हां, तालिबान के कुछ इंजीनियर्स ने एक खास कार को बनाया है जिसको नाम दिया गया है सुपर कार मारा 9। इस कार को डेवलप करने में उन्हें लगभग 5 साल का समय लगा और इस कार को खुद तालिबान के उच्च शिक्षा मंत्री अब्दुल बाकी हक्कानी ने पेश किया। उसका वीडियो भी उन्होंने सोशल मीडिया पर शेयर किया, जिसे आप यहां पर देख सकते हैं। वहीं एक यूजर ने तो कमेंट करके यही पूछ डाला कि इस कार में आप रॉकेट लॉन्चर कहां पर फिट करोगे, तो वहीं दूसरे शख्स ने पूछा कि इसमें बंदूक कहां लगाओगे।